एक लड़का मीटिंग में बिजी था। तभी वहाँ एक प्यारी सी लड़की आती है और बोलती है कितना प्यारा लग रहा है, और उसका पिक्चर क्लिक करने लगती है। तभी लड़का देख लेता है लड़की वहाँ से चली जाती है। लड़का भी उसके पीछे पीछे चला जाता है और लड़की को बाहों में कस के पकड़ लेता है और बोलता है अब जब कैद कर ही लिया है, मुझे कैमरे में तो थोड़ा सा दिल में भी जगह दे दो ना। तभी लड़की बोलती है जगह तो है, लेकिन एंट्री सिर्फ उन्हीं की होती है जो सच्चा प्यार करते हैं। अच्छा, और वो झट से लड़की को अपनी बाहों में उठा लेता है और बोलता है सोफे पर तो रख दिया, अब चलो दिल के सबसे करीबी कोने में अपनी जगह खुद चुन लो। इतना बोलकर लड़की को पकड़कर एक रोमांटिक किस करने लगता है। तभी लड़के का होंठ किस करते हुए कट गया था। लड़की बोलती है किस करोगे तो कटेगा नहीं। तभी लड़का मुंह बना लेता है। तभी लड़की अपने बैग से एक गिफ्ट निकलती है और बोलती है तुम्हारे लिए है, तोहफा नहीं एहसास है, संभाल कर रखना। दिल के पास लड़का बोलता है तोहफा तो बहुत प्यारा है। लड़की बोलती है अभी तो सिर्फ तोहफा दिया है, दिल देना बाकी है जना से। जनाब, इतना बोलकर लड़की उसे पहना देती है। लड़का तुरंत उसके गोद में सो जाता है। तेरी गोद जैसे जन्नत हो, अगर फिर जन्म मिले तो सिर्फ एक दुआ मांगूंगा, हर बार तू ही